तो मम्मी हमने फाइनली आज फ्रिज ले ही लिया। हाँ मोंटी, तुझे पता है हम इसमें कुछ भी ठंडा कर सकते हैं। पहले हम इसमें आपका गुस्सा ठंडा करेंगे। देखो देखो आगे बढ़ता है, अंदर घुसो। क्या फायदा है ऐसे फ्रिज का जिसमें ठंडा होने वाली चीज ठंडा ही नहीं हो रही है। अच्छा सुन, दूध रखा है पड़ोस के घर से, दही लेके आ, दही जमाने के लिए। फ्रिज है तो इसमें जमाओ। दही जमाना है तेरे चूसने के लिए, कुल्फी नहीं जमानी। क्या फायदा है ऐसे फ्रिज का जो दूध का दही नहीं जमा सकता। कितनी बार फ्रिज खोल बंद होता है। इतना तो अमेरिका में टकले ने अंदर बाहर नहीं किया होगा। लारी नींबू पानी दे दे, पेट में गैस बन रही है। 1 मिनट, पहले फ्रिज में गैस डाल दो, खत्म हो गई है। कुतिया हमारे दरवाजे पे कूड़ा डाल जाती है, अब वही बर्फ लेने के लिए।